बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर जो मध्य प्रदेश से आ रही है। आपको बता दें, मौसम विभाग की तरफ से मध्य प्रदेश में भारी बारिश का जारी हुआ रेड अलर्ट। उद्योग समय सतना की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट। मध्य प्रदेश के लगभग 2 दर्जन से अधिक जिले जहां आज सुबह से लगातार हो रही बारिश से बाढ़ की चपेट में दर्जनों जिले। दूसरी तरफ बिंद में भारी बारिश के चलते मचा हाहाकार। मध्य प्रदेश के अधिकांश जिला रीवा, सतना, सीधी, सिगरौली, मऊगंज, उमरिया, डिंडौरी आदि जिलों में प्रशासन द्वारा अति भारी बारिश का जारी हुआ रेड अलर्ट। उद्योग समय के लिए सतना से आशीष कश्यप।